आज की इस वीडियो में हम काफोरेक्स सिरप के बारे में जानेंगे। काफोरेक्स कोच सिरप है जो कि यूनानी मेडिसिन है। यह है खांसी, सूखी खांसी, काली खांसी, सर्दी, नज़ला, जुकाम, फेफड़ों पर बलगम जमा हुआ, सांस आने में तकलीफ, पुरानी से पुरानी खांसी, इन जैसी तमाम परेशानियों में काफोरेक्स कोच सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें देसी जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया गया है जिससे साइड इफेक्ट का खतरा भी नहीं रहता। इसमें अबरेशम मुकर्रज, अजवाइन देसी, अलसी, बदियान, बेहिदाना, गुले बनफशा, गुले सुर्ख, गुले गजबान, यह सभी जड़ी बूटियां इसमें कूटकर मिलाई गई हैं। यह सिरप देसी तरीकों से बनाया गया है। अब बात करते हैं इसके इस्तेमाल की। इसका इस्तेमाल छोटे बड़े सभी को कराया जा सकता है। जिनको भी खांसी की समस्या हो, सूखी खांसी हो, काली खांसी, पुरानी खांसी, सर्दी, नज़ला, जुकाम, फेफड़ों पर बलगम जमा हुआ है, थूक में बलगम आता है और सांस आने में भी तकलीफ हो रही है, वह सभी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका सेवन दिन में 2 से 3 बार करें। जिनको ज्यादा परेशानी है वे दिन में 3 बार और जिनको कम है वह दिन में 2 बार 2-2 चम्मच दिन में 3 टाइम या 2 टाइम इस्तेमाल करें। छोटे बच्चों को आधा चम्मच ही इस्तेमाल कराएं। बात करें तो इसके प्राइस की, यह 100 ml में 65 रुपीज में आपको मिल जाएगी और 200 ml में 120 रुपीज तक मिल जाएगी।